आम ए छात उपर आसीचु आ देखु वर्षा होची केते कला मेघ करिकी रही वर्षा आरंभ हो गला आड़े फेलिक्स अच्छी फेलिक्स कहीं हाई कर दे हाय वर्षा होची जीवानी घर को थाउ से लागना बाबू थाउ थाउ लागना देखु केते जोरे वर्षा है आम फास्ट टाइम आसीचु छात को वर्षा होची ना बाबू हैं हाय हाय एवरीवन माय नेम इज फेलिक्स नाइक मामा एठी ना मु बड़ दीदी आसीथिले तोले देखो ना वर्षा तो कोडी हां देखुची पर तो ये देखु आम वर्षा एंजॉय करने ऊपर को आसीचु हाँ देख आम चारिपटे केते सुंदर पहाड़ अच्छी देखु कहीं बाबा पहाड़ माउंटेन हेलो मामा केते सुंदर पहाड़ अच्छी पूरा चारिआडे माने आमर चारिआडे पहाड़ ही पहाड़ अच्छी कैमेरा रो देखिए दउची आज पूरा मेघ केमती होगी अच्छी पूरा कला मेघ छात ऊपर देखिले माने जेमती लागुची पूरा पाखरे ही मेघ अच्छी आ चारिआडे देखंतु पूरा पहाड़ माने आम घर चारिआडे पहाड़ बाबू कौन करचु तो यहाँ देखो तो यहाँ आमर पंजुरी नहीं आमर जो मालिक अच्छा तांकर पंजुरी ये मिट्टू रखी थे आउ ए मिट्टू तो नहीं खाली पड़ी छात रखिंट देखु आम छात ऊपर चारिपटे सीनेरी केमती एक्चुअली बहुत भल लगे मत छात ऊपर को आसिले रखीदे देखिली मु तोर अंकल को तू आसुन वर्षा देखिबू कुआड़ जाना हाँ परा ये खरा हो गला पुणी थे आम बाहर को आसलु वर्षा देखापी ना कि छात को खरा हो गला हो चल घर को जीवा तू ये बसिलु कौन बाबू चुनु उठिला ना कौन सही मोर खरा हो गला आम तल को जीवु तो ये चलते आम छात गोटे सुंदर फूल हो देखा देखो ये फूलर ना कौन मु तो जानी नहीं किंतु केते सुंदर फूल होइछि चलो जीव चल आसुनु पानी कौन करबू खरा होछि आ केते जोर हाँ से उड़ीगला ना ना उड़ीगला केते जोरे वर्षा होछि हो तो फ्रेंड्स आज तो होची सैटरडे शनिवार आ काली रविवार दी दिन तो लॉकडाउन माने शटडाउन तो आम तो घर अच्छु तापर समस्ते ही घर अच्छु आज किसी ब्लॉगिंग करनी तो भाविली नहीं वर्षा होची गोटे छोटिया ब्लॉगिंग टे कर दिए तो चलतु मुझे घर को जाऊँगी मोर बहुत गुड़े काम अच्छी बासन कुसन धोबार अच्छी सान पुओ तो शोची तो मुझे भाविली छोटिया ब्लॉग कर दिए वर्षा रे तो मुझे जाऊँगी घर को भल लगे लाइक करदे मो चैनल को सब्सक्राइब करदे पुणी देखा नुआ ब्लॉग रे ताले मु रोची बाय बाय जल्दी आस এইটা হচ্ছে নেক্সট ডে মর্নিং रो वीडियो आ सकाळे दी भाई केमिति खेलुछंती तो मु भाविली टिके रेकॉर्डिंग कर दिए कहि कि
ଆଉ ଏଇଟା ହେଉଛି 11ଟା 11:30 ଭିତରର ଭିଡ଼ିଓଟା। ଆଉ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଦେଖନ୍ତୁ ମାନେ ଯେଉଁ ଜିନିଷ ବି ପାଇଲେ ମାନେ ତାଙ୍କର ସେଇଟା ହେଉଛି ଖେଳିବା। ତ ଏଇଟା ଫିଲ୍ଟର ସଫା କରିବା ସିରିଞ୍ଜଟା, ତ ସେ ତାର ଖେଳିବାରେ ଚଲେଇଛନ୍ତି ଆଉ ଏନ୍ଜୟ ମଧ୍ୟ କରୁଛନ୍ତି ପିଲାମାନେ। ଆଉ ଏଇଠି ଦେଖନ୍ତୁ ଆମର ଲଞ୍ଚ ରେଡ଼ି ହେଇଯାଇଛି। ଆଜି ହେଉଛି ସଣ୍ଡେ, ଚିକେନ୍ ତରକାରୀ ଆଉ ମୁଁ ଚିକେନ୍ ବିରିୟାନୀ କରିଛି। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଭଲ ଲାଗିଲେ ଲାଇକ୍ କରିଦେବେ ଆଉ ମୋ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ।